शहर में गर्मी अपने चरम पर थी। आसमान में बादल तो थे पर बरसने का नाम नहीं ले रहे थे। लोग इंतजार कर रहे थे कि कब बूंदें गिरे और मौसम कुछ ठंडा हो। उसी भीड़ भरी सड़क पर एक लड़की आर्या अपने कॉलेज से लौट रही थी। उसके हाथ में किताबें थीं और दिल में न जाने कितने ख्वाब। अचानक आसमान से पहली बूंद गिरी, फिर दूसरी, फिर हजारों। चंद पलों में ही पूरा शहर भीग गया। लोग इधर उधर भागने लगे, दुकानों के शेड के नीचे, बस स्टॉप की छांव में। पर आर्या नहीं भागी। वह वहीं बीच सड़क पर रुक गई। उसने अपनी किताबें बैग में डाली और दोनों हाथ फैलाकर आसमान की ओर चेहरा कर लिया। बारिश की ठंडी बूंदें उसके चेहरे से फिसलने लगीं। उसके खुले बाल भीगकर उसके चेहरे से चिपक गए थे। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी, जैसे बरसों से किसी आजादी का इंतजार कर रही हो। आसपास के लोग उसे हैरानी से देख रहे थे, पर उसे कोई फर्क नहीं पड़ा। उस पल वह सिर्फ बारिश और खुद के बीच थी। हर बूंद उसके दिल के किसी पुराने जख्म को धोती जा रही थी। सड़क किनारे बैठी चाय वाली अम्मा भी मुस्कुरा दी। बचपन याद आ गया, उसने बगल वाले से कहा। आर्या नाचने लगी। कोई तय किया हुआ कदम नहीं, बस दिल के कहने पर। कभी गोल गोल घूमती, कभी उछलती, कभी बस खड़ी होकर मुस्कुराती। बारिश ने जैसे उसके अंदर के सारे बोझ बहा दिए थे। थोड़ी ही देर में उसकी सैंडल हाथ में थी और नंगे पांव वह गीली सड़क पर दौड़ रही थी। गड्ढों में भरे पानी को छपाक से उछालती, हंसती, खिलखिलाती, मानो फिर से छोटी बच्ची बन गई हो। एक लड़का, राहुल, जो उसी कॉलेज में पढ़ता था, उसे दूर से देख रहा था। पहले उसे लगा कि वह पागल है, पर फिर उसकी मुस्कान देखकर उसे भी मुस्कुराना पड़ा। अनजाने में ही वह भी भीगने लगा, बिना किसी छत की तलाश किए। जब बारिश कुछ धीमी हुई, आर्या पास की एक पेड़ के नीचे खड़ी हो गई। उसकी सांसें तेज थीं, पर आंखों में एक गहरा सुकून। राहुल उसके पास आया और चुपचाप एक कप चाय पकड़ा दी। आर्या ने आश्चर्य से उसे देखा, फिर मुस्कुराए और चाय का कप थाम लिया। तुम्हें डर नहीं लगता बीमार पड़ने का? राहुल ने हल्की मुस्कान के साथ पूछा। डर से तो सालों से भीगना छूट गया था, आर्या ने जवाब दिया। आज खुद को फिर से पाया है। बारिश थम चुकी थी, पर जिंदगी की एक नई शुरुआत उस भीगी दोपहर से हो चुकी थी। एक ऐसी शुरुआत जहां आर्या ने अपने डर, अपने बंधनों और अपने पुराने दुखों को बारिश की हर बूंद में बहा दिया था।